Entombed in my mind, can't seem to break away. तो हे गाइस, अभी हम खड़े हैं रानी कमलापति स्टेशन पे और भाई मैं आपको आज एक ऐसी शॉप पे लेके जा रहा हूँ जहाँ पे आपको भाई डिजिटल मशीन जो जिससे आधार कार्ड बनाए जाते हैं और रिपेयर करे जाते हैं, आप उससे रिलेटेड कुछ सामान मिलता है। चलते हैं और वो आपको शॉप दिखाता हूँ मैं। और आपको सबसे नियरेस्ट भाई पड़ेगा रानी कमलापति स्टेशन और उससे थोड़ा आप आगे बढ़ेंगे यहाँ से राइट लेके तो आपको बीजेपी ऑफिस पड़ेगा। वहाँ से चल के आपको दिखाता हूँ मैं कि वो ऑफिस एक्चुअल में कहाँ बना हुआ है। बाकी जो भी इसकी भाई डिटेल है वो आपको मेरे बायो में मिल जाएगी, आप वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं और पूरा एड्रेस मिल जाएगा। तो चलो चलते हैं वहाँ पे और मैं आपको दिखाता हूँ कि मेन ऑफिस में आपको मिलता क्या है। तो गाइस पीछे वो रानी कमलापति स्टेशन और आपको यहाँ से राइट लेके जाना पड़ेगा मानसरोवर कॉम्प्लेक्स के लिए एंड दिस वे टू मानसरोवर कॉम्प्लेक्स। और गाइस आपको ऑफिस के सबसे नियरेस्ट ये आपको बस स्टॉप मिलेगा, ये बीजेपी बस स्टॉप है। और देन इसके अपोजिट में हमको जाना है जहाँ भी पहले पुराना आरटीओ हुआ करता था, वहाँ से राइट लेके मैं आपको दिखाता हूँ मानसरोवर कॉम्प्लेक्स के अंदर। तो गाइस अभी हम लोग मानसरोवर कॉम्प्लेक्स में आ गए हैं और हम चलते शॉप के अंदर और आपको जो बायोमेट्रिक सामान मिल जाएगा वो मैं आपको दिखाता हूँ अंदर चल के। बता दूं कि मतलब आधार डिवाइस कौन सा विंडोज 7 में सपोर्ट करता है और कौन सा विंडोज 10 में। क्या है कि बहुत सारे कस्टमरों को कंफ्यूजन रहता है कि कौन सी डिवाइस विंडोज 10 में चलती है, विंडोज 7 में। तो ये ग्रीनविड फिंगर है, ये सारी विंडो में सपोर्ट करता है। ये टेलीस्कोपिक फिंगर है, ये ऑल विंडो सपोर्टेड रहता है। ये डेल्टा आइरिस है, ये भी ऑल विंडो सपोर्टेड। मैं आपको बता दूं कि विंडोज 7 और विंडोज 10 में ओनली L1 का फिंगर और क्रॉस मैच का आइरिस, जो दो डिवाइस हैं बायोमेट्रिक्स में जो सपोर्ट नहीं करते विंडोज 10 में। बाकी सारी डिवाइसें विंडोज 10 में चलती हैं और हमारे यहाँ हम ड्राइवर इंस्टॉलेशन करके देंगे। सर्विस सेंटर भी अवेलेबल है जो कि बायोमेट्रिक ऑल डिवाइस हमारे यहाँ रिपेयरिंग होती है विथ वारंटी। और हमारे आइए आपको मैं आपको सर्विस सेंटर दिखा देता हूँ।